सो गाइज ये हो रहा है पीसी बिल्ड। ये देखिए आपके सामने, ठीक है। भाभी आपकी पीसी बिल्ड कर रही है। अभी तक कोई पीसी ने बिल्ड नहीं किया, पहली बार ये पीसी बिल्ड कर रही है अपनी जिंदगी में। सच है ऐसा झूठ है? नहीं ना, कर चुकी हूँ 50 बार पीसी बिल्ड। तुमने क्या क्या कर दिया बताओ जरा, मैं क्या क्या किया तुमने? प्रोसेसर लगा दिया, हम्म। 2 NVMe लगा दी हाँ। और RAM लगा क्या क्या फिर से बताओ। दी। प्रोसेसर लगा दिया, ओके। 2 NVMe लगा दी। दो लगाई एनवीएमई? हाँ, कैसे कैसे लगाई? एक इसमें और एक इसमें, इसमें दो इस स्लॉट है अच्छा इसमें। अच्छा अच्छा, ठीक। और 2 RAM लगा दी। ठीक है। और ये देखिए सुशी रैम कर भी रहा है 44 शूट पूरा प्रॉपर। और ये सारा सामान निकला रखा, ये निकला रखा। तो कैसा लग रहा है आपको पीसी बिल्ड करते हो? अच्छा लग रहा है? और सूफी के तो तुम पकड़ा रही हो, परेशान कर रही हो पूरा बड़ी तरीके से। नहीं देखिए बोल रही। अच्छा चलो ठीक है, करो। अब इसके बाद क्या करोगी? उसके बाद AIO में फैंस इंस्टॉल करें। अच्छा चलो भाई, ठीक है।